प्रेगनेंसी रूटीन में सुबह मैंने नाश्ते में किया थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट एंड पोहा नाश्ता। देन उसके बाद थोड़ा बहुत एक्सरसाइज एंड वॉक कर लिया। आज वैसे बना रही थी मेरा फेवरेट चिकन, जिसके लिए प्याज बस भुनने के लिए डाल दिया था। एंड हमारे तो चिकन बना रही थी, तो भाभी के लिए मैंने सोचा कि चिकन का ही थोड़ा सा ऐसे लाइट में कुछ बना दूं कि वो भी खा पाए, बिकॉज उनका अभी सिजेरियन हुआ है तो हैवी तो उनको दे नहीं सकते। इसलिए मैंने माइक्रोवेव में थोड़ा सा चिकन डालकर ट्राई किया कि ये कैसा बनेगा। मुझे कोई आइडिया नहीं था, वैसे ठीक तो लग रहा था देखने में। मैंने टेस्ट किया नहीं तो मुझे टेस्ट की कोई गारंटी नहीं है। सूखा सूखा सा थोड़ा सा ड्राई सा था। एंड बाकी का चिकन मैंने हम सबके लिए फिर पका लिया। ऐड कर लिए इसमें मस्त काट कर रखे हुए बहुत सारे टमाटर एंड ये खड़ी खड़ी मिर्चियाँ मुझे बहुत पसंद है। एंड सारे मसाले ऐड करके इसको अच्छे से पका लिया। तो चिकन तो बनकर हो गया था तैयार। तो मस्त इसे गर्मा गर्म किया एंजॉय। और व्लॉग के लिए सब्सक्राइब।